कभी भी इसके अंदर में 500 PSI डाल के अपन उसके बाद वॉश करेंगे। इसको गरम वरम करने का ज़रूरत नहीं है। हाई प्रेशर से इसे जेट सर्विस करेंगे ना, उसके बाद जो भी अपने को डाउट रहेगा, डस्ट रहेगा, वो चला जाएगा। उसके बाद अपने को रिजल्ट ऐसा एकदम परफेक्ट मिल जाएगा, तुरंत मिल जाएगा अपने को कि लीकेज कहाँ से है। आप देख सकते हैं लीकेज एकदम। अगर उसने ओके करा तो अपन आउटडोर का कॉइल चेक कर, इनडोर कॉइल को चेक करेंगे, नहीं तो ऐसे ही छोड़ देंगे पेंडिंग।